गाइस, माय नेम इज युफ्ता शाहिद एंड वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो कैसे आप सब लोग गाइस, आज का ब्लॉग होने वाला है बहुत ही मजेदार, क्योंकि आज हम लोगों ने करना है ज़ैनब और मेरा कज़न है मुनीम, मेरा भाई, और क्या कहते हैं पापा। इन तीनों के साथ आज हम लोग करेंगे प्रैंक, साइलेंट व्लॉग। आज मैंने सारा साइलेंट व्लॉग करना है। कोई मुझे बुलाएगा तो मैं आगे से उसको ऐसे मतलब कुछ बोलूँगी नहीं, बस ऐसे मुंह से ही हाँ या ना कुछ भी करूँगी। तो चलें गाइस, अब हम लोग सबसे पहले चलते हैं पापा की तरफ और जाके देखते हैं, क्योंकि किसी को भी नहीं पता कि मैंने करना है साइलेंट व्लॉग। तो गाइस पापा यही सोच रहे होंगे कि पता नहीं कौन क्यों नहीं बोल रहे, क्यों नहीं बोल रहे, क्यों नहीं बोल रहे। तो चलें गाइस, अब हम चलते हैं सबसे पहले पापा के पास, फिर आगे अपने कज़न्स के पास जाएंगे, ज़ैनब के पास जाएंगे। तो चलें गाइस, लेट्स गो। A few moments later. हाँ जी, मैं तो इसे चला रहे होंगे हैं? वो कल दिए तो थे ना आज आज भी मैंने हाँ तो बोल क्यों नहीं रहे यार ना। पैसे चाहिए तो बोल ही नहीं रही कोई। बोलो तो सही ना। बना रही हो ना? ब्लॉग बना रहा है इसलिए अच्छा, तो कोई बात नहीं, परसों ला दिया था, आज 100 से गुजारा करो, कल फिर दे जाएगा। ठीक है, ओके। पैसा ही पैसा होगा। अभी आप गेम खेले क्यों? क्यों नहीं खेलने गेम वो? अच्छा, आज अभी रात जाना भी नहीं आई। और वो ठीक है। ठीक है, ठीक है। चॉकलेट, पापड़, पापड़, चॉकलेट है, बोतल है, लेज है। बोल क्यों नहीं रही, मुंह से बोलो। हाँ, पापड़, चूरन, पापड़, चूड़न, बबले, इमली, बबले। और क्या लेना? इमली, इमली, पापड़, लेज, बिस्कुट, केक, बिस्किट, बिस्किट, बिस्किट। और समझ लग गई। बोतल, बोतल भी। बोतल एक। अच्छा, अब ये तो मुंह से क्यों नहीं बोल रहे? ये क्या है? ये क्या होता है मुंह से? अच्छा, बोलो। क्यों? अच्छा, और भाई बताओ क्या कर रहे हो? ठीक हूँ। अब जरा की चीज लेके आया। कल तो मुझे स्कूल से छुट्टी है, तो मुझे एक एक्टिविटी साथ याद करने के लिए मिला हुआ एप्लीकेशन। तो आप मुझे याद करवा दोगी? गाइस आपकी साहब बोल ही नहीं रही है, पता नहीं क्या हुआ है। पापा ने भी आगे बुलाया है, भाई ने भी बुलाया है, इसने भी बुलाया है, पता नहीं बोल क्यों नहीं रही है। गाइस हमने आगे बुलाया था, ये बोल नहीं रही, इसलिए पता नहीं क्यों क्या हुआ अभी तक। 2000 years later. ये देखो आके मैं ले आया हूँ। बाकी कुछ भी नहीं मिला, जो बाकी पैसे मैंने खा लिया। नहीं मैंने ये कैसे कम जाता है?
गैस मैं मोबाइल लेकर साइड पे आ चुकी हूँ। उनको वो लोग इतना परेशान हो रहे हैं, बार बार मेरे से पूछ रहे हैं कि आप क्यों नहीं बोल रहे हैं, आप क्यों नहीं बोल रहे हैं। ज़ैनब भी, फादर भी मेरे पूछ रहे हैं, पापा भी, और उसके बाद दोनों मेरे जो उनसे कज़न है मेरे भाई, वो भी पूछ रहे हैं। लेकिन गैस अब आप लोग को तो पता ही है कि मैं साइलेंट व्लॉग कर रही हूँ, मैं कैसे बोल सकती हूँ। गैस उम्मीद करती हूँ आप लोग को मेरा आज का व्लॉग, आज की वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, प्यार प्यार से कमेंट्स करें, आगे लोग को शेयर करें, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो को आप लोग को जल्द जल्द से पता चल जाए। मुझे लगता है कि आप लोग को साइलेंट व्लॉग बहुत पसंद आया होगा। तो चलें गाइस, अब फिलहाल अपने व्लॉग को हम लोग करते हैं यहीं पर एंड। ओके, अल्लाह हाफिज़।